वेलकम बैक टू माय न्यू ब्लॉग। इस ब्लॉग में भाई बहुत मज़ा आने वाला है। राम राम दोस्तों। तो ये ब्लॉग हम लोग का रहेगा पुणे से देवकुंड वाटरफॉल। भाई कतई जहर वाला वाटरफॉल है, मज़ा आने वाला है। और हम लोग निकले हैं पुणे से, मैं जो कि निकला हूँ पुणे से अपने गोलू भाई को लूँगा। गोलू भाई हमारे साथ में मैंने ले लिया, जो कि मैं दिखा सकता हूँ गोलू भाई को। हाय गाइस। तो कैसा लग रहा है गोलू भाई आपके साथ में? आपके साथ आज बहुत बढ़िया लग रहा है, मजा करने वाले। टन भाई निकल गए हम लोग। मैं निकला था दिघी से और आया था पिंपरी चिंचोड़ में गोलू भाई को लेने, जो कि गोलू भाई को ले लिया मैंने। और यहाँ से हम निकल गए हैं अपनी मंजिल की तरफ। और मंजिल हमारी अच्छी खासी दूर है, मीन्स ज़्यादा नहीं, 100 किलोमीटर है। तो एक्चुअली वहाँ पे कैसा घाट बहुत ज़्यादा है, घाट सेक्शन, टर्निंग भी है, घाट सेक्शन भी है। तो मज़ा आने वाला है यार, डेंजरस है भाई। वही अपने को बस नेचर देखने जा रहे हैं भाई हम। दबदबा, झरना और वाटरफॉल सब दिखेगा हमें, सब ऐसी जगह पे जा रहे हैं हम। सिर्फ हमको बारिश ना लगे, नहीं तो हमको बहुत टाइम तक रुकना पड़ेगा, बस बहुत टाइम लग जाएंगे जाने में। तो शायद बारिश ना मिले आगे, आई होप बारिश ना मिले, क्योंकि पुणे में तो 3-4 दिन से इतना बारिश हो रही भाई। हमारी आलंदी की नदी, जितने 3 पुल थे, तीनों पुल बंद कर दिए गए थे, क्योंकि इतना बारिश हुआ था। और पुल के ऊपर से पानी जा रहा था और पानी इधर उधर खेत में भर गए थे, इधर उधर, मीन्स उधर थोड़ा सा गांव टाइप है, तो बहुत ढेर सारे सांप बिच्छू ये सब निकल रहे थे भाई, बहुत। और नज़ारा वहाँ का क्या ही नज़ारा था यार, मैंने स्टोरी लगाया था इंस्टाग्राम पे। वाह। अब गोलू भाई बैठ गए हैं तो मेरी गाड़ी घिसेगी ब्रेकर पे। तो अब की बार मैं और गोलू भाई राइड कर रहे हैं, जो कि दादा मेरे साथ नहीं है। और हर टाइम दादा रहते हैं, मिस यू दादा। दादा रहते तो थोड़ा सा अच्छा लगता है यार, वो मीन्स एक हमारे जो हमको गाइड करते हैं अच्छे से, ऐसे चलो वैसे चलो, यहाँ आराम से चलो, रुक के चलो, वो उनके हिसाब से सब कुछ रहता है, तो अच्छा लगता है यार। और इस समय अकेले ही जा रहा हूँ तो सब मुझे ही देखना है। गोलू भाई है पीछे, बट उसको ज़्यादा कुछ राइडिंग के बारे में मालूम नहीं है, बट कोई नहीं। ओ माँ गो टूरुलप भाई, अभी तो स्टार्टिंग है। तामनी घाट पे लगे हम, और हम कुछ तो क्या डाके क्या मालूम, पीछे अभी याद था मेरे को, अभी फिर भूल गया भाई। एकदम ब्यूटीफुल, क्या प्लेस है यार। दूसरे गोला पे आ गए क्या भाई हम? ये तो लग ही नहीं रहा है कि हमारा ही गोला है, बट नहीं गाइस, ये हमारा ही गोला है और हम अपने ही गोले पे घूम रहे हैं। तो भाई यहाँ पे धान भी लग रहे हैं यार, बादल हमारे पास, कोहरा सब धुंधला लागे, फिर भी रोड पे हमारा फोकस है। हा मजा आ रहा है यार, काफी खतरनाक मजा आ रहा है भाई। दिल एकदम ना, दिल दरिया हो गया भाई, दिल दरिया। अभी तो बहुत आगे जाना हमको, अभी इतने में मजा आ रहा है। अभी काफी दूर जाना है हमको, जो कि कितना किलोमीटर है यहाँ से? 40 किलोमीटर है भाई। 40 किलोमीटर और जाएंगे तो हमारा आ जाएगा देवकुंड वाटरफॉल, जो कि हम तय कर लेंगे 1 घंटे में। ऐसा ही रोड रहा, अगर ऐसी बारिश है तो थोड़ा सा स्लो जाएंगे, 1.5 घंटे पकड़े चलो। बट ऐसे मौसम में यार कितना मजा आ रहा है। ओ फील करो, फील। और हमारा एक यूपी है भाई, वहाँ पे तो बारिश ही नहीं हो रही यार, क्या बताए। पहाड़ों वाला गर्मी है, लोग परेशान है। और हमारा महाराष्ट्र में भाई डूबा दिल डूबा, पुणे डूबा, मुंबई डूबा, पता नहीं क्या क्या डूबेगा भाई। बहुत बारिश हो रही है, तेल के बारिश हो रही है एकदम है।
भाई मौसम के मजे लो। ऐसा लग रहा है गांव में घूम रहा हूँ ठंडी में, जो कि कोहरा कोहरा है पूरा, ऐसी फील आ रही है भाई। हाँ नहीं भाई ये कोहरा है। ओ साला सामने तो दिख ही नहीं रहा है कहाँ जाना है हमें, सब धुंधला धुंधला यार। सो ब्यूटीफुल, सो एलिगेंट, जस्ट लुकिंग लाइक वाव। कितना वाव करूँ यार मैं, कम है। ओहो। आगे कुछ भी नहीं दिख रहा है यार, कुछ भी। देखो देख सकते हो यहाँ पे घर है वो भी नहीं अच्छे से दिख रहा है। अब जाके दिखा भाई, स्लोली जाएंगे हम। ओहो क्या बताऊं मैं यार, कसम से अमेजिंग। हमारे यूपी वाले देखेंगे तो पागल हो जाएंगे भाई, बोलेंगे साला हमारे यहाँ बारिश नहीं हो रही, यहाँ कोहरा पड़ रहा है। और इस कोहरे में हम रास्ता ना भटक जाए, और रास्ता नहीं भटकेंगे क्योंकि हमने मैप लगा दिया अपने फ़ोन में, और हमारी गाड़ी का टाकी भी फुल है, हमें कुछ प्रॉब्लम भी नहीं। हमारी बिल्लो भी टकाटक है, बिल्लो। इन्होंने धोखा दिया था थोड़ा पीछे टाइम मेरे को, कोई नहीं यार अभी मस्ती ने बता तो सकती नहीं मेरे को कि मैं ऐसा तुम्हें धोखा देने वाली हूँ, तो मैं आगे से करके रखता। बट कोई नहीं, आई लव यू टू बोली। ए भाई यहाँ रुकना बेकार है भाई, अगर रुकूंगा तो गाड़ियाँ वीडियाँ आएंगी। हाँ मैं पहले पार्किंग चालू कर देता हूँ, उसके बाद इंडिकेटर चालू कर देता हूँ। ला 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 ला। भाई हम लोग दूसरे प्लेनेट पे आ गए हैं, ऐसा लग रहा है। बस कर। भाई हम लोग तामिनी घाट से आ रहे हैं और गुजर रहे हैं, और इतना अच्छा हमको व्यू मिल रहा है यार। दिल कर रहा है भाई रुक जा थोड़ा सा वीडियो बना लेते, फिर दिल कर रहा है रुक जा थोड़ा सा वीडियो बना लेते। बहुत कंट्रोल करते करते अभी हम लोग यहाँ पे रुके, और मैं और गोलू भाई। तो गोलू भाई कैसा फील हो रहा है? बहुत ही खूबसूरत नजारा है भाई। हाँ यार क्या ही मैं बताऊँ इस नज़ारे और इस व्यू को। और यहाँ पे हमारी बिल्लो रही, यहाँ पे हमारे गोलू भाई। आंखों देखिए हाल, देख सकते हैं आप, खतरनाक व्यू। अबे कैमरा चलू है ना। कोई दिख ही नहीं रहा है घाट पे, हम अकेले ही बाइक लेके जा रहे हैं सिर्फ। और तामिनी घाट बोले तो खतरनाक घाट, क्योंकि थोड़ी डर लग रही है भाई यहाँ पे। और आगे कुछ दिख नहीं रहा है, साइड में खाई है, इस साइड पहाड़ है। चलो एक बाइक वाला तो दिखा, और बहुत कम ही लोग हैं जो कि आ जा रहे हैं यार, बहुत कमी, क्योंकि बारिश का टाइम है और पुणे में बारिश बहुत हुई, तो कोई घूमने जा नहीं रहा ज़्यादा। और कोई घूमने जाएगा नहीं तो दिखेंगे कहाँ रोड पे भाई, लोग बारिश होने लगी। और और गोप्रो का कैसा है सीन मेरा, अगर माइक लगाया ना तो उसकी वजह से पानी चला जाएगा अंदर, जो माइक की जगह है तो उसका कवर खोल के माइक लगाना पड़ता है साला। नहीं तो माइक की जगह बंद किया, जहाँ पे चार्जिंग लगता है वहाँ पे तो माइक का जगह दिया है। तो हमें भाई नागिन जैसा रोड है देखो मैप में। और पहाड़ पे हैं हम लोग, और इस साइड पूरी अच्छी खासी खाई है एकदम, जो कि दिख भी नहीं रहा है। और छोटे छोटे यहाँ पे दबदबा दिख रहा है, और टर्निंग भी अच्छा खासा है। और भाई बारिश भी हो रही है मस्त एकदम। ला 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 ला।
थोड़ा सा आगे चल के कैमरा बंद कर देता हूँ, नहीं तो कैमरा भीग जाएगा शायद मेरा। हाँ, कैमरा अंदर रखने। चल आगे देखते हैं, शायद बारिश नहीं, कहीं कहीं बारिश मिल रहा है, कहीं कहीं बारिश नहीं मिल रहा है। देख पहाड़ दिखा हुआ है, कहाँ चढ़ा थी हमने। हाँ हाँ रखा थी, थोड़े से और आगे चल जाए भाई। जोरों से बारिश होने लगी। गोलू बोल रहा है अरे यहाँ बहुत बुरा गहराई है। भाई सब धुंधला धुंधला, नहीं तो नीचे दिखता बहुत डेंजरस एकदम। इधर से एकदम जोरों से बारिश हो रही है। ओह चलो गाड़ियाँ बड़ी दिख रही कहीं कहीं। और भाई बारिश तेज़ी से होने लगी और मैं बंद करता हूँ, नहीं तो मेरी गोप्रो की वाट लग जाएगी, तो यहीं पे रुक के बंद करता हूँ। स्टार्ट ना हो, चालू होगा। भाई वाटरफॉल बंद था, बट हम लोग आए यहाँ पे, थोड़ा सा रिक्वेस्ट किए और उन्होंने बोला कि और 2-3 जन हमारे साथ थे, वो लोग भी रिक्वेस्ट किए तो फिर चालू किए भाई, नहीं तो वाटरफॉल आज देवकुंड बंद था और हमारा यहाँ आना नुकसान हो जाता। तो ट्रैकिंग चालू हो गई, गाड़ी हमने पार्किंग में लगा दिया और पार्किंग से निकल गए, ऊपर चढ़ रहे हैं और पीछे गार्ड आ रहे हैं, मैं और हमारे गोलू भाई जो कि चल रहे हैं। और जो कि रास्ता है काफ़ी ख़तरनाक है भाई, पहाड़ पहाड़ किच्चा पहाड़ किच्चा पहाड़। हाँ, हम लोग को लगा यार मिस कर देंगे हम लोग। 5 किलोमीटर यहाँ से 7 किलोमीटर हमको चल के जाना है, 7 किलोमीटर, फिर भी हमको आधा घंटा लगेगा और फटाफट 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 जाएंगे, जो कि गार्ड लोग बोले जल्दी जाके जल्दी आना है। पकड़ के आई लव देवकुंड भाई। एंटर कर दिए हम लोग देवकुंड। यहाँ से अभी कुछ तो 4 किलोमीटर और बचे, 4 किलोमीटर पे हम रहेंगे अपनी मंजिल पे देवकुंड, और वहाँ पे हमारा शायद वाटरफॉल है। और इस समय इस साइड बहुत बड़ा डैम है, जो कि यहाँ का यार बेहतरीन नज़ारा और बेहतरीन व्यू भाई, ये देखने को नहीं मिलेगा। मिस मत करना इसको, मिस मत करना। भाई गोलू भाई और हम चढ़ाई चढ़ रहे हैं, और जो हमारे दोस्त हैं लड़ाई पे लड़ रहे हैं, वो पीछे हैं, और ये हमारे भाई आज जो हमारे साथ गार्ड हैं। हाय बोलिए सर जी। हाँ, ये हमें लेके जा रहे हैं हमारी मंजिल पे और हम चल रहे हैं। मज़ा आ रहा है इनके साथ गप्पे सिप्पे करने में। और 3 जन जो दोस्त हैं हमारे, वो हम पे ध्यान ही नहीं दे रहे हैं। दोस्त ट्रोली है, उनकी बड़ी बड़ी ढेरी है, तो ढेरी संभाल रहे हैं। तो हम कुछ नहीं कर सकते। बट यार गाइस, लुक एट दिस व्यू यार। भाई एकदम प्रॉपर एडवेंचर वाली फीलिंग आ रही भाई। ऐसा लग रहा है मैन वर्सेस वाइल्ड कर रहे हैं हम लोग, और जंगल जंगल से जा रहे हैं, और बेहतरीन नज़ारा है यहाँ का, और डर भी लग रहा है। और तो भाई तुम्हारी फटी है कि नहीं? बिल्कुल नहीं। तो हमारी भी नहीं फटी, चलते रहो।
भाई काफ़ी चल के आ गए, ऐसा लग रहा है थकावट हो गई है। हाँ, चढ़ते चढ़ते यहाँ का शानदार व्यू, जैसा एकदम जंगल भाई, जंगल। भाई क्या ऐसा लगे भाई? सुबह जी ना। हमारा ये रास्ता है और हम 2 ही लोग हैं, गार्ड भी पीछे रह गए हैं। ये हमारे गोलू भाई। चलो भाई आई एम सो हैप्पी, बहुत खुश है, बहुत ज़्यादा। ऐसा नेचर व्यू देख के भाई दिल एकदम ढिंचक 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 हो गया यार। जो देखने आए थे वो देख लिए। ऊपर वाली की दुआ भाई बंद था फिर भी हम आ गए और हो गया देवकुंड का दर्शन। और ये रहा waterfall, जो कि यार बेहतरीन बेहतरीन, कितना बेहतरीन करूँ, कितना ब्यूटीफुल बोलूँ, कितना अच्छा मैं बोलूँ, उतना खूबसूरत यार। आंखों से मतलब आंखों के एकदम इतना सुकून मिला ना साला, क्या बताऊँ मैं। आ जाओ दिखाता हूँ। बहुत बहुत अमेजिंग, बहुत ब्यूटीफुल यार, बहुत। आओ कभी यहाँ घूमने, बट ज़्यादा बारिश में नहीं आना, बारिश में क्योंकि बंद कर देते हैं तो अलाउड नहीं। जहाँ हम लोग खड़े हैं वहाँ तक पानी भर गया था कल। यहाँ खड़े हम लोग, यहाँ तक पानी भर गया था। तो यहाँ पे बारिश के समय आओ ही मत, आप लोग को पहले ही चेतावनी देता हूँ। कम बारिश रहे, हल्का हल्का रहे, उस समय आओ। और बाकी आप जहाँ भी जाके लोनावाला जाके एंजॉय कर सकते हो, लोनावाला में ऐसा है ही नहीं। तो यहाँ पे देवकुंड आने के लिए आप आ गए और फंस जाओगे यहाँ पे, रिटर्न जाना पड़ेगा घर। तो ज़्यादा बारिश में नहीं आने का। और यहाँ का क्लाइमेट का मजा उठा रहे हैं भाई हम, और तुम भी उठाओ। ब्यूटीफुल ये व्यू दोबारा नहीं देखने को मिलेगा जिंदगी में। कुछ है तो यही है, यही। लेकिन चलने में तो भाई फट गई। वाकई में कोई भी आएगा 100% लिख के ले भाई। हाय तो गोलू भाई भी बोल रहे हैं चढ़ने में फट गई। सच में चढ़ने में फट गई थी यार, मगर सच में बताऊँ ना, जन्नत फील हो रहा था यार, जन्नत एकदम। ऊपर एकदम ऊंचा पहाड़, वहाँ से पानी गिर रहा है और हम लोग झरने का एंजॉय कर रहे हैं। दिखा ना भाई इधर। वाह, मुझे तो नहीं लग रहा है कि फिर यहाँ पे आऊँगा कभी। हम लोग आए थे और बंद था यार, जो कि गार्ड लोग छोड़ नहीं रहे थे। थोड़ा सा एक्स्ट्रा पैसा दिए हम लोग, तो बहुत जन आए थे तो हम लोग भी उसमें ऐड हो गए। और देखो कैसे कैसे जंगल में से घुस के गए थे हम लोग, और जंगल में से आ रहे हैं भाई। काफ़ी मज़ा आ गया। वीडियो अच्छी लगी रहेगी तो, अरे अच्छे से दिखाओ गाइस, वीडियो अच्छी लगी रहेगी तो लाइक एंड सब्सक्राइबर ठोक के करना, और जितना हो सके उतना शेयर करना। और ऐसी वीडियो मैं आपके लिए लाते रहूँगा। नेक्स्ट वीडियो फिर से कालू वाटरफॉल।